ये जो आपको फोटो में सीढ़ियाँ दिखाई पड़ रही हैं, ये आपको सोचने पर विवश कर देंगी कि उस समय हमारी टेक्नोलॉजी कितनी महान रही होगी। दरअसल आप इन पर पत्थर मारोगे या फिर इन पर चलोगे तो आपको चलने की आवाज़ नहीं बल्कि पानी की बूंदों की आवाज़ आएगी, जो कि आप देख सकते हैं। और ये जो सीढ़ियाँ हैं ये गढ़मुक्तेश्वर मंदिर की हैं, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। यहाँ पर 4 मुख वाला ब्रह्मा जी, गंगा जी और शिवलिंग के रूप में भगवान शिव जी भी विराजमान हैं। कहा जाता है कि पहले के टाइम में गंगा जी इसकी सीढ़ियों को स्पर्श करके बहती थी, लेकिन प्रेजेंट टाइम में थोड़ा दूर से बहती हैं। और ये मंदिर किसने बनवाया था और किसने बनाया था और कब बनाया गया था, ये किसी को नहीं पता है।